हे गाइस, आज हम आपको बताएंगे खांसी के लिए एक सरल उपाय, जिसे करने से यदि आपको रात को खांसी उठती है, बार बार परेशान करती है, या दिन में आपको खराश आती है गले में, तो उसके लिए आपको एक उपाय बताएंगे जिसके करने से आपको आराम मिलेगा। उसके लिए आपको लेनी है दो चीज़। एक होगा शहद और दूसरा होगा लहसुन। लहसुन को पहले हम पका करके ब्राउन कलर का कर लेंगे, उसके बाद इसे हम शहद में मिलाएंगे। 1 चम्मच शहद में हम इसे मिला करके यदि हम ले लेते हैं रात के समय जब हमें खांसी आ रही है, तो यह बहुत आराम करेगा और खांसी को बंद कर देता है। ऐसे ही यदि हमें लगातार खराश उठती रहती है, हल्की खांसी रहती है, जाती नहीं है, अगर हम नियमित रूप से इसे दोनों समय लेंगे तो है हमारी जड़ से बंद हो जाएगी खांसी का आना और खराश भी बंद होगी। ऐसी ही जानकारी के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।